A very warm and fresh good morning all of you. How is you all everyone? I hope you all are fine and good at your homes. And I hope you all have enjoyed your Janmashtami vacations, okay? Now let's begin with our today's thought. So here is our today's thought. Successful people have two things on their lips. Silence and smile. Smile to solve problem and silence to avoid problems. It means जो भी successful persons होते हैं ना उनके lips पे सिर्फ दो ही चीज़ होती है, smile. They face every difficulty with a smile. जब वो उनके फेस पे स्माइल रहती है तो वो हर डिफ़िकल्टी से बहुत जल्दी बाहर निकल जाते हैं. तो कुछ भी हो, हमको कोई भी सिचुएशन हो, हमेशा हमारे फेस पे स्माइल रखनी चाहिए. एंड साइलेंस टू अवॉइड प्रॉब्लम, और साइलेंस यानी चुप रहना चाहिए. और उससे क्या होता है, हमारी कोई भी प्रॉब्लम होती है वो दूर हो जाती है. अगेन आई रिपीट, सक्सेसफुल पीपल हैव टू थिंग्स ऑन देयर लिप्स, silence and smile. Smile to solve problem and silence to avoid problem. Understood everyone? Now class, we will begin with our revision sheet. Understood? So here we will go with revision sheet. Understood? See, chapter number 1st, India location and its neighbor. Through this we will revise the important notes of the chapter, important questions and everything we will revise in this sheet. Okay, see the important notes everyone, just put the fingers where I am reading, okay, and try to understand. It will help you to learn. Okay, see the first one. India is the 7th largest country in the world. New Delhi is its capital. India 7th largest country hai is world ki, aur India ki capital kya hai? New Delhi. Understood? Second one. India is a part of continent of Asia. India kiska part hai? Asia, continent of Asia ka. Understood? Next, third one. The Tropic of Cancer passes through the middle of the country, dividing it into two halves. India is in northern hemisphere. It means जो Tropic of Cancer है वो कहाँ से passes करता है? Middle of the country, country के middle से pass करता है और country को two halves में divide करता है. और जो India है वो कहाँ पे है? Northern hemisphere में. Understood? Once I repeat, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कंट्री के बीच में से पासिस करता है और वो इंडिया कंट्री को दो हाफ्स में डिवाइड कर देता है. और इंडिया कहाँ है? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है. अंडरस्टूड? ओके. फोर्थ वन. इंडिया इज कॉल्ड अ पेनिनसुला एज इट इज सराउंडेड बाय द वाटर ऑन द थ्री साइड. इंडिया को क्या बोलते हैं हम? पेनिनसुला बोलते हैं. जो क्यों बोलते हैं? बिकॉज वो थ्री साइड्स यानी तीनों तरफ से इंडिया के पानी है, इसीलिए उसको हम क्या बोलते हैं? पेनिनसुला. सराउंडेड यानी आसपास, इंडिया पानी ने इंडिया को घेरा हुआ है, उसको क्या बोलते हैं? सराउंडेड. ओके. फिफ्थ वन. हिमालयाज आर द हाईएस्ट माउंटेन रेंजेस इन द वर्ल्ड. जो हिमालयाज है वो वर्ल्ड का हाईएस्ट माउंटेन रेंज है. अंडरस्टूड? Himalayas are the highest mountain ranges in the world. Everyone please pay attention, you will learn here only, okay? You don't have to revise again and again at your homes. Please pay attention. The island of Andaman and Nicobar lie in the Bay of Bengal and Lakshadweep lie in the Arabian Sea. The island of Andaman and Nicobar, जो अंडमान और निकोबार आइलैंड है वो कहाँ पे लाई करता है? बे ऑफ बंगाल में. और लक्ष्मीद्वीप कहाँ पे लाई करता है? अरेबियन सी में. ओके. नेक्स्ट, सेवेंथ वन. थार डेजर्ट इज़ द ओनली डेजर्ट इन इंडिया. थार डेजर्ट इंडिया का सबसे बड़ा डेजर्ट है. ओके. सी द नेक्स्ट पेज, पेज नंबर सेकेंड. There are 29 states and 7 union territories in India. Okay,
I hope you all knew that there are 29 states and 7 union territories in India. Okay, 9th one. Pakistan, Sri Lanka, Myanmar, Afghanistan, Bangladesh, China, Nepal and Bhutan. ये जो भी दिए हैं ना हमको countries, ये इंडिया की neighboring countries है, means जो इंडिया के पास पास में हैं वो है ये सारी countries. Understood? Now we will revise once again. See the first page again. India is the 7th largest country in the world. New Delhi is the capital. India 7th largest country है और New Delhi उसकी capital है. Second one. India is a part of continent of Asia. India किसका part है? Continent of Asia का part है. Understood? Third one. The Tropic of Cancer passes through the middle of the country, dividing it into two halves. India is in northern hemisphere. जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो कंट्री को कंट्री के बीच में से पासिस करता है और वो कंट्री को टू हाफ्स पे डिवाइड कर देता है. इंडिया कहाँ पे है? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है. ओके, इंडिया इज कॉल्ड अ पेनिनसुला एज इट इज सराउंडेड बाय वाटर ऑन थ्री साइड्स. इंडिया को पेनिनसुला क्या बोलते हैं? क्योंकि वो थ्री साइड्स ऑफ वाटर से सराउंडेड है, यानी तीनों साइड इंडिया के पानी है, इसीलिए हम उसको पेनिनसुला बोलते हैं. फिफ्थ वन. हिमालयाज आर द हाईएस्ट माउंटेन रेंजेस इन द वर्ल्ड. जो हिमालयाज है वो वर्ल्ड का हाईएस्ट माउंटेन रेंज है. ओके, सिक्स्थ वन. द आईलैंड ऑफ अंडमान एंड निकोबार lie in the Bay of Bengal and Lakshadweep lie in the Arabian Sea. जो island है अंडमान और निकोबार वो कहाँ पर lie करता है, किस area में lie करता है? Bay of Bengal में. और लक्षद्वीप कहाँ पर lie करता है? Arabian Sea में. सेवेंथ वन. Thar Desert is the only desert in India. Thar Desert है जो इंडिया का सबसे बड़ा desert है. Now next page. See, there are 29 states and 7 union territories in India. India mein 29 states hai aur 7 union territories. Understood? Ninth one. Pakistan, Sri Lanka, Myanmar, Afghanistan, Bangladesh, China, Nepal and Bhutan are the neighboring countries of India. ये जो पूरी countries है ना, 7 countries जो है ये India की neighboring countries है, जो कि इंडिया के पास पास में. ओके, नाउ नेक्स्ट ए पार्ट. नाउ लेट्स मूव टूवर्ड्स मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस. व्हाट इज़ द टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज इन इंडिया. अभी हमने ऊपर रिवाइज किया था कि इंडिया में 29 स्टेट्स हैं एंड 7 यूनियन टेरिटरीज हैं. सो एवरीवन जस्ट टिक द ऑप्शन बी. 29 states and 7 union territories. Option number B. Second, India is surrounded by water from how many sides? India ke kitne taraf se pani hai? Abhi humne revise kiya tha na? 3 sides. So take the option B. 3. सब मेरे साथ साथ में टिक करते जाओ, आपको इजी पड़ेगा. जैसे जैसे मैं आंसर्स बोल रही हूँ, एवरीवन जस्ट टेक अकॉर्डिंग टू दैट. टेक द ऑप्शन बी, 3 साइड्स. नाउ थर्ड वन. जम्मू एंड कश्मीर इज द नेबरिंग स्टेट ऑफ. जम्मू एंड कश्मीर किसकी नेबरिंग स्टेट है? पंजाब. टेक द ऑप्शन सी, पंजाब. सी ऑप्शन, पंजाब. फोर्थ वन. इंडिया हैज़ हाउ मैनी मेजर फिजिकल डिविजन्स. इंडिया के कितने फिजिकल डिविजन्स हैं, मेजर फिजिकल डिविजन्स? 5. टेक द ऑप्शन सी, 5. ओके, नेक्स्ट वन. नेम द डेजर्ट लाइन इन द नॉर्थ वेस्ट ऑफ इंडिया. जो डेजर्ट नॉर्थ वेस्ट में है इंडिया के, कौन सा डेजर्ट है? थार डेजर्ट. टेक द ऑप्शन डी, थार. टेक द ऑप्शन डी, थार डेजर्ट. नाउ वंस वी विल रीचेक अगेन.
First one, what is the total number of states and union territories in India? Option number B. Second, India is surrounded by water from how many sides? Option number B. 3. Third one, Jammu and Kashmir is a neighboring state of Punjab. Option number C. Fourth, India has how many major physical divisions? Option number C. 5 major physical divisions. Next, name the desert lying in the northwest of India. Option number D. Thar. Okay, I hope you all are done till this. Now, we will move ahead. B part. Fill in the blanks. First one. India is a part of continent of Asia. A-S-I-A. Asia. Everyone write A-S-I-A. Asia. Second one. India is the dash largest country in the world. India world ki kaun se number pe country aati hai? Seventh. S-E-V-E-N-T-H. Seventh. S-E-V-E-N-T-H. Seventh. Third one. New Delhi is the dash of India. India ki capital kaun si hai? New Delhi. So write capital. C-A-P-I-T-A-L. Capital. Okay. Fourth one. Earlier, Karnataka was called Mysore. Write M-Y-S-O-R-E. M-Y-S-O-R-E. Mysore. Okay. Now, fifth one. Dash receives the highest rainfall in the world. जहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होती है वो कौन सी जगह है? मौसिनराम. मौसिनराम. M A W S Y N R A M. M A W S Y N R A M. मौसिनराम. ओके. सिक्स्थ वन. There are dash states and dash union territories in India. 29 states and 29 states and 7 union territories. 29 states and 7 union territories. Understood? Now, recheck. We will recheck again. First one is Asia. A-S-I-A. Second one is 7. S-E-V-E-N-T-H. 7. Third one. Capital. C-A-P-I-T-A-L. Capital. Fourth one is M-Y-S-O-R-E. Fifth one. Mausinram. M-A-W-S-Y-N R A M. Sixth one. 29 states and 7 union territories. Okay. Now C part. True and false. India is the 8th largest country in the world. It's false. Because India is the 7th largest country. So write everyone false. F-A-L-S-E, false. Or you can write F also. आप false पूरा भी लिख सकते हैं या फिर पूरा या फिर single F भी लिखेंगे तो चलेगा. Okay? Second one. India lies in the northern hemisphere. Yes, true. Write T or true. India northern hemisphere में ही है. Okay, write true or T. Next one. Himalayas, which are the highest mountain range in the world?
इट इज़ ट्रू ना, हिमालय हाईएस्ट माउंटेन रेंज है ना वर्ल्ड का. सो राइट ट्रू और टी, आप शॉर्ट फॉर्म में टी भी लिख सकते हो, ज़रूरी नहीं है पूरा ट्रू लिखना. फोर्थ वन, अंडमान एंड निकोबार एंड लक्षद्वीप आर द पार्ट ऑफ इंडिया. येस ट्रू, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड और लक्षद्वीप आइलैंड दोनों इंडिया का ही पार्ट है. सो राइट टी और ट्रू. देयर आर 27 स्टेट्स एंड 9 यूनियन टेरिटरीज इन द वर्ल्ड. देयर आर 27 स्टेट्स, इज इट्स ट्रू? No, there are 29 states and 7 union territories in the India, in India. So write false or F. Okay, sixth, Gandhinagar is the capital of Gujarat. Yes, it is true. So write T or true, because Gandhinagar is the capital of Gujarat. Seventh, Meghalaya. Meghalaya receives the highest rainfall in the world. Yes, it's true. Right, T. True. Now we will recheck once. First one is false. Second one is true. Third one is true. Fourth one is also true. Fifth one is false. Sixth one is true. And seventh one is true. Understood? Okay, now D part, that is match the column. Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir kahan hai? North mein. So write second column A ke paas mein Jammu and Kashmir likha hai. Wahan pe aap second part dal dijiye. Second. Tamil Nadu. South mein hai Tamil Nadu. So write first near Tamil Nadu. थर्ड राजस्थान. राजस्थान कहाँ पे है? वेस्ट में. सो राइट फोर्थ नियर राजस्थान. मध्य प्रदेश सेंटर में है. सो राइट फिफ्थ नियर मध्य प्रदेश. नागालैंड. नागालैंड नॉर्थ ईस्ट में है. सो राइट थर्ड नियर नागालैंड. Now we will recheck once. First, Jammu and Kashmir. Second, Tamil Nadu. First, Rajasthan. Fourth, Madhya Pradesh. Fifth, Nagaland. Third. Understood? I hope everyone of you are writing. Okay? Now let's move towards the E part, that is question. Answer the following question. So, what is our first question? Write the states that touches Arabian Sea. हमको उन states के नाम लिखने हैं जो Arabian Sea को touch करते हैं. So, see, the state that touches Arabian Sea are Gujarat, Maharashtra, Goa, कर्नाटक एंड केरला. एवरी वन जस्ट लिसन टू मी, मैं अभी आपको समझा रही हूँ क्वेश्चन आंसर्स, तो आप समझ लीजिए. मैं आपको PDF सेंड कर दूँगी चैप्टर का, ओके? तो आप उसमें से देखकर लिख सकते हैं. अंडरस्टूड? ओके, जस्ट पे अटेंशन. द स्टेट्स दैट टचेस अरेबियन सी आर गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक एंड केरला. ये पांच स्टेट्स हैं जो अरेबियन सी को टच करते हैं, ओके? सेकेंड क्वेश्चन, वाई इज़ इंडिया कॉल्ड अ पेनिनसुला? इंडिया को पेनिनसुला क्यों बोलते हैं? इंडिया इज कॉल्ड अ पेनिनसुला बिकॉज इट इज़ सराउंडेड बाय वाटर ऑन थ्री साइड. इसको पेनिनसुला इसलिए बोलते हैं क्योंकि इंडिया को चारों, इंडिया के तीनों तरफ पानी है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? पेनिनसुला बोलते हैं, ओके? थर्ड, अगेन आई विल रिपीट वंस, इंडिया इज कॉल्ड अ पेनिनसुला बिकॉज इट इज सराउंडेड बाय वाटर ऑन थ्री साइड्स. थर्ड वन, विच आर द वेरियस स्टेट्स दैट नीदर टच द सी नॉर एनी कंट्री. ऐसे स्टेट जो कोई भी सी या फिर कोई भी कंट्री को टच नहीं करते हैं.
ऐसे 5 स्टेट है जो ना ही कोई सी को टच करते हैं और ना ही कोई कंट्री को टच करते हैं. कौन कौन से हैं, लेट्स सी. 5 स्टेट्स दैट नीदर टचेस द सी नॉर एनी कंट्री आर हरियाणा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड एंड तेलंगाना. अंडरस्टूड? हरियाणा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड एंड तेलंगाना, ये 5 ऐसे स्टेट्स हैं जो ना ही कोई सी को टच करते हैं ना ही कोई कंट्री को टच करते हैं. फोर्थ वन, गिव द लैटिट्यूडनल एक्सटेंट ऑफ इंडिया. लैटिट्यूडनल एक्सटेंट इंडिया का क्या है? 8 degrees. द लैटिट्यूडनल एक्सटेंट ऑफ इंडिया इज फ्रॉम 8 degrees नॉर्थ से लेके 37 degrees नॉर्थ तक इंडिया का लैटिट्यूडनल एक्सटेंट है. अगेन आई विल रिपीट, द लैटिट्यूडनल एक्सटेंट ऑफ इंडिया इज फ्रॉम 8 degrees 4 नॉर्थ एंड 37 degrees 6 नॉर्थ. इन 8 degrees 4 नॉर्थ से स्टार्ट होता है और कहाँ तक है? 37 degrees 6 नॉर्थ. अंडरस्टूड? ओके, नेक्स्ट, राइट द कैपिटल ऑफ डिफरेंट स्टेट्स. अब हमको कैपिटल लिखनी है अलग अलग स्टेट्स. फर्स्ट वन, उत्तर प्रदेश. उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ. क्या है? लखनऊ. सेकंड, महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई. मिजोरम की कैपिटल है ऐज़वाल. कर्नाटक की कैपिटल है बेंगलुरु. हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़. हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है शिमला. झारखंड की कैपिटल है रांची. गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर. मणिपुर की कैपिटल है इम्फाल. एंड राजस्थान की कैपिटल है जयपुर. अगेन आई विल रिपीट, द कैपिटल ऑफ उत्तर प्रदेश इज लखनऊ, कैपिटल ऑफ महाराष्ट्र इज मुंबई, कैपिटल ऑफ मिजोरम इज ऐज़वाल, कैपिटल ऑफ कर्नाटका इज बेंगलुरु, कैपिटल ऑफ हरियाणा इज चंडीगढ़, कैपिटल ऑफ हिमाचल प्रदेश इज शिमला, कैपिटल ऑफ झारखंड इज रांची, कैपिटल ऑफ गुजरात इज गांधीनगर, कैपिटल ऑफ मणिपुर इज इम्फाल एंड कैपिटल ऑफ राजस्थान इज जयपुर. अंडरस्टूड? नाउ सिक्स्थ क्वेश्चन, राइट द डिवीजन ऑफ इंडिया बेस्ड ऑन रिलीफ फीचर्स. द डिवीजन ऑफ इंडिया बेस्ड ऑन रिलीफ फीचर आर. कौन कौन से हैं इंडिया का डिवीजन जो कि रिलीफ फीचर पे बेस्ड है? फर्स्ट, द नॉर्दर्न माउंटेन्स. सेकेंड, द ग्रेट नॉर्दर्न प्लेन्स. थर्ड वन इज द सदर्न प्लेटू. फोर्थ वन इज द कोस्टल प्लेन्स एंड द आइलैंड्स. फिफ्थ वन इज द आइलैंड्स ओनली. एंड सिक्स्थ वन इज द वेस्टर्न deserts. Again, the division of India based on relief features are the northern mountains, the great northern plains, the southern plateau, the coastal plains and the islands. Fifth one is the islands and sixth one is the western deserts. Understood? Okay, now seventh one, अटैच द पॉलिटिकल मैप ऑफ इंडिया एंड आइडेंटिफाई द फॉलोइंग स्टेट्स. इसमें क्या करना है, अभी मैं आपको एक मैप शो कर रही हूँ, मैं उस मैप की इमेज आपको PDF में सेंड करूँगी, उसमें से आपको देख के मैंने ये जो जो स्टेट्स दिए हैं वो आपको आपके इंडिया के पॉलिटिकल मैप में अटैच करना है. ओके, आई रिपीट वंस, अभी मैं आपको एक पॉलिटिकल मैप ऑफ इंडिया दिखा रही हूँ, उसमें से आपको ये जो जो स्टेट्स हैं वो मैं कहाँ मार्क करे हैं मैं आपको वो बता रही हूँ. आपको एक इंडिया का पॉलिटिकल मैप लेना है और उसमें इन स्टेट्स को मार्क करना है. अंडरस्टूड एवरीवन? ओके, लेट्स सी. नाउ सी एवरीवन, दिस इज द पॉलिटिकल मैप ऑफ इंडिया. इन दिस यू हैव टू मार्क द स्टेट. सबसे पहले कौन सा है? वेस्ट बंगाल. अभी वेस्ट बंगाल कहाँ पे है? जस्ट सी एवरीवन, आप सबको दिखा वेस्ट बंगाल? देखिए ये रहा वेस्ट बंगाल, झारखंड के पास में है. ओके, ये छोटा सा इधर दिया है ना, जस्ट सी एवरीवन,
ये यहाँ पे पॉइंट आउट करा है ना, यहीं पे है. ओके, नाउ सेकंड वन इज गुजरात. ओके, नाउ वेयर इज गुजरात, जस्ट सी. सी एवरीवन, हेयर इज गुजरात. सी, आई होप यू ऑल आर एबल टू सी दिस गुजरात. हेयर इज गुजरात. ओके, प्लीज टिक द राइट वन. ओके, सही जगह पे ही आपको टिक करना है. ओके, नाउ थर्ड वन इज हरियाणा. सी, हेयर इज हरियाणा. सी, आई होप यू ऑल आर एबल टू सी हरियाणा. दिखा आप सबको? ओके, नाउ द फोर्थ वन इज नागालैंड. सी एवरीवन, देखो नागालैंड ये रहा. जस्ट सी, हेयर इज नागालैंड. दिखा आप सबको नागालैंड कहाँ पे है? ये रहा. अंडरस्टूड? नाउ द फिफ्थ वन इज मिजोरम. अभी मिजोरम, जस्ट नागालैंड का एक ब्लॉक छोड़ के फिर आपको दिख रहा है मिजोरम, ये रहा. ओके, नाउ पंजाब. वेयर इज पंजाब? सी, ये यहाँ पे है. जस्ट सी पंजाब, हेयर इट इज. हरियाणा के जस्ट ऊपर वाला कौन सा है? पंजाब. ओके, राजस्थान पंजाब के जस्ट नीचे वाला, हरियाणा को अटैच करता हुआ क्या है? राजस्थान, ये रहा. ओके, नाउ मणिपुर. वेयर इज मणिपुर? लेट्स सी. सी, जस्ट नागालैंड के नीचे ही है मणिपुर. आई होप यू ऑल आर एबल टू सी मणिपुर. ओके, नेक्स्ट इज मेघालय. जस्ट मणिपुर के पास में दिख रहा है आपको मेघालय, दिखा? ओके, नाउ नेक्स्ट वन इज उत्तर प्रदेश. लेट्स सी वेयर इज उत्तर प्रदेश. देखो हरियाणा को अगेन टच करता हुआ पास में से जो ये ग्रीन वाला ब्लॉक है, ये क्या है? उत्तर प्रदेश है. ओके, सी. ओके, नाउ नेक्स्ट इज उत्तराखंड. यही उत्तर प्रदेश के जस्ट ऊपर येलो बॉक्स में है उत्तराखंड. सी, केरला. केरला नीचे ही होता है, तो लेट सी वेयर इज केरला. सी केरला, आई होप यू ऑल आर एबल टू सी दिस केरला. नेक्स्ट इज कर्नाटका. जस्ट केरला, अबव केरला देयर इज कर्नाटका. सी, दिखा? ओके, नाउ नेक्स्ट इज, नाउ जस्ट सी इन सेकेंड पार्ट व्हाट वी हैव टू डू. मार्क द यूनियन टेरिटरीज. अभी हमने क्या मार्क किया था? स्टेट्स मार्क किए थे. अभी हमको क्या मार्क करना है? यूनियन टेरिटरीज ऑफ इंडिया मार्क करना है. ओके, सी फर्स्ट वन है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड. सी फर्स्ट वन इज अंडमान एंड निकोबार आइलैंड. ओके, सी हेयर इट इज अंडमान एंड निकोबार आइलैंड. आई होप यू ऑल आर एबल टू सी. नाउ नेक्स्ट वन इज लक्षद्वीप. सी लक्षद्वीप, हेयर इट इज, हेयर इट इज लक्षद्वीप. ओके, नेक्स्ट वन इज दमन एंड दीव. सी बिलो गुजरात देयर इज दमन एंड दीव. नाउ द नेक्स्ट वन इज चंडीगढ़. इट इज इन पंजाब. सी हेयर इट इज चंडीगढ़. ओके, आई होप यू ऑल अंडरस्टूड दिस एंड यू हैव टू अटैच दिस मैप. ओके, अकॉर्डिंगली यू हैव टू अटैच दिस मैप एंड यू हैव टू टिक द स्टेट्स. अंडरस्टूड? ओके एवरीवन, सो वी हैव कंप्लीटेड द रिविजन ऑफ द फर्स्ट चैप्टर. ओके, नाउ वी विल मूव आफ्टरवर्ड्स इन द नेक्स्ट सेशन. वी विल मूव टूवर्ड्स द रिविजन ऑफ सेकेंड चैप्टर. अंडरस्टूड? Okay everyone, please do the revision nicely. Okay, bye everyone.
Have a nice day.